रात की अंतिम आरती के बाद जब मंदिर की घंटियों की गूंज धीरे धीरे हवा में खो गई, तब लगा जैसे मेरी जिंदगी का आखिरी उजाला भी कहीं दूर चला गया हो। दीपक अब भी जल रहा था, मगर उसकी लौ में पहले जैसी चमक नहीं थी। चांद आसमान में था, पर उसकी चांदनी मेरे आंगन तक पहुंचकर भी मेरे मन का अंधेरा कम न कर सकी। कभी यही रास्ते तुम्हारे कदमों की आहट से महक उठते थे, पेड़ों की छांव में बैठकर हम खामोशियों को भी शब्द बना लिया करते थे। आज वही रास्ते सुने हैं, वही पेड़ गवाह है, मगर समय जैसे किसी अधूरी कहानी पर आकर ठहर गया है। मैंने विरह का अर्थ किताबों में नहीं सीखा, मैंने उसे उन रातों से जाना है जिनमें नींद आंखों तक आई, मगर तुम्हारी यादों ने उसे लौट जाने पर मजबूर कर दिया। मैंने उसे उन सुबहों में महसूस किया है जहां सूरज तो निकला, लेकिन दिल पर ज़मीं उदासी की धुंध कभी नहीं छंटी। तुम्हारी आवाज अब भी मेरे भीतर किसी पुराने राग की तरह गूंजती है। कभी वो भोर की पहली तान बन जाती है, कभी संध्या की अंतिम पुकार। मैं जितना उसे भूलना चाहता हूँ, उतना ही वो मेरी सांसों में गहराई से उतरती चली जाती है। बरसों पहले जो सपना हमने साथ देखा था, उसकी टूटी हुई किरचियां आज भी मेरी पलकों पर चमकती हैं। उन्हें समेटने की कोशिश करता हूं तो हथेलियां जख्मी हो जाती हैं। शायद कुछ सपने पूरे होने के लिए नहीं, इंसान को बदल देने के लिए जन्म लेते हैं। बारिश की बूंदें जब पुराने आंगन में गिरती हैं, तो मिट्टी की महक के साथ तुम्हारी याद भी उठती है। हर बूंद जैसे कोई अनकहा प्रश्न लेकर आती है, अगर प्रेम इतना सच्चा था तो बिछड़ना क्यों लिखा गया। मैंने हवाओं से शिकायत नहीं की, तकदीर से लड़ाई नहीं की, बस एक बात समझने की कोशिश करता रहा कि प्रेम का सबसे कठिन रूप शायद वही है जिसमें मिलन नहीं होता। फिर भी दुआएं कभी समाप्त नहीं होती। कभी किसी नदी के किनारे बैठता हूँ तो उसकी धारा को देर तक देखता रहता हूँ, वो बहती जाती है, पीछे मुड़कर नहीं देखती, मगर मैं हर मोड़ पर ठहर जाता हूँ, क्योंकि मेरी यादें अब भी उसी किनारे बैठी है जहां तुमने मुस्कुराकर भविष्य की बातें की थी। मेरे कमरे में रखा एक पुराना दीप आज भी हर शाम जलता है। उसकी लो छोटी है पर अडिग है, वो मुझे याद दिलाती है कि
आशा कभी पूरी तरह बुझती नहीं। चाहे दुख कितना भी गहरा क्यों ना हो, मन के किसी कोने में एक शांत प्रकाश जीवित रहता है। अगर कभी तुम लौटकर इस शहर से गुजरो और इन गलियों में वही पुरानी हवा महसूस करो, तो समझ लेना कि किसी ने अब भी तुम्हारे नाम की प्रार्थना करना नहीं छोड़ा। कोई अब भी हर सुबह तुम्हारी सलामती मांगता है और हर रात तुम्हारी मुस्कान की कल्पना करके सो जाता है। मुझे अब शिकायतों का भार नहीं उठाना, समय ने सिखा दिया है कि कुछ रिश्ते अधूरे रहकर ही सबसे अधिक पवित्र बन जाते हैं। वे किसी शास्त्रीय बंदिश की तरह होते हैं, धीरे धीरे खुलते हैं, गहराई से छूते हैं और समाप्त होने के बाद भी देर तक मन में गूंजते रहते हैं। आज भी जब किसी दूर मंदिर से शंख की ध्वनि सुनाई देती है, मैं लाया आँखें बंद कर लेता हूँ। उस ध्वनि में मुझे तुम्हारी मुस्कान दिखाई देती है, तुम्हारी कर्मा सुनाई देती है और वो जीवन याद आता है जो कभी हमारे सपनों में बसता था। शायद एक दिन ये शरीर थक जाएगा, ये सफर भी पूरा हो जाएगा, मगर प्रेम का संगीत यही नहीं रुकेगा। वो हवाओं में घुल जाएगा, पेड़ों की पत्तियों में सरसराएगा, नदियों की लहरों में गुनगुनाएगा और किसी अकेले मुसाफिर के दिल को ये विश्वास देगा कि सच्चा प्रेम कभी समाप्त नहीं होता। वो कभी प्रार्थना बन जाता है, कभी स्मृति, कभी मान और कभी किसी पुराने राग की अंतिम तान। रात की अंतिम आरती के बाद जब मंदिर की घंटियों की गूंज धीरे धीरे हवा में खो गई, तब लगा जैसे मेरी जिंदगी का आखिरी उजाला भी कहीं दूर चला गया हो। दीपक अब भी जल रहा था, मगर उसकी लौ में पहले जैसी चमक नहीं थी। चांद आसमान में था, पर उसकी चांदनी मेरे आंगन तक पहुंचकर भी मेरे मन का अंधेरा कम न कर सकी। कभी यही रास्ते तुम्हारे कदमों की आहट से महक उठते थे, पेड़ों की छांव में बैठकर हम खामोशियों को भी शब्द बना लिया करते थे। आज वही रास्ते सुने हैं, वही पेड़ गवाह है, मगर समय जैसे किसी अधूरी कहानी पर आकर ठहर गया है। मैंने विरह का अर्थ किताबों में नहीं सीखा, मैंने उसे उन रातों से जाना है जिनमें नींद आंखों तक आई, मगर तुम्हारी यादों ने उसे लौट जाने पर मजबूर कर दिया। मैंने उसे उन सुबहों में महसूस किया है जहां सूरज तो निकला लेकिन दिल पर जमीन उदासी की धुंध कभी न
छंटी। तुम्हारी आवाज अभी मेरे भीतर किसी पुराने राग की तरह गूंजती है। कभी वो भोर की पहली तान बन जाती है, कभी संध्या की अंतिम पुकार। मैं जितना उसे भूलना चाहता हूँ, उतना ही वो मेरी सांसों में गहराई से उतरती चली जाती है। बरसों पहले जो सपना हमने साथ देखा था, उसकी टूटी हुई किरचियां आज भी मेरी पलकों पर चमकती हैं। उन्हें समेटने की कोशिश करता हूँ तो हथेलियां जख्मी हो जाती हैं। शायद कुछ सपने पूरे होने के लिए नहीं, इंसान को बदल देने के लिए जन्म लेते हैं। बारिश की बूंदें जब पुराने आंगन में गिरती हैं, तो मिट्टी की महक के साथ तुम्हारी याद भी उठती है। हर बूंद जैसे कोई अनकहा प्रश्न लेकर आती है। अगर प्रेम इतना सच्चा था तो बिछड़ना क्यों लिखा गया? मैंने हवाओं से शिकायत नहीं की, तकदीर से लड़ाई नहीं की। बस एक बात समझने की कोशिश करता रहा कि प्रेम का सबसे कठिन रूप शायद वही है जिसमें मिलन नहीं होता। फिर भी दुआएं कभी समाप्त नहीं होती। कभी किसी नदी के किनारे बैठता हूँ, तो उसकी धारा को देर तक देखता रहता हूँ। वो बहती जाती है, पीछे मुड़कर नहीं देखती, मगर मैं हर मोड़ पर ठहर जाता हूँ, क्योंकि मेरी यादें अब भी उसी किनारे बैठी है जहाँ तुमने मुस्कुराकर भविष्य की बातें की थी। मेरे कमरे में रखा एक पुराना दीप आज भी हर शाम जलता है। उसकी लो छोटी है पर अडिग है। वो मुझे याद दिलाती है कि आशा कभी पूरी तरह बुझती नहीं। चाहे दुख कितना भी गहरा क्यों ना हो, मन के किसी कोने में एक शांत प्रकाश जीवित रहता है। अगर कभी तुम लौटकर इस शहर से गुजरो और इन गलियों में वही पुरानी हवा महसूस करो, तो समझ लेना कि किसी ने अब भी तुम्हारे नाम की प्रार्थना करना नहीं छोड़ा। कोई अब भी हर सुबह तुम्हारी सलामती मांगता है, और हर रात तुम्हारी मुस्कान की कल्पना करके सो जाता है। मुझे अब शिकायतों का भार नहीं उठाना। समय ने सिखा दिया है कि कुछ रिश्ते अधूरे रहकर ही सबसे अधिक पवित्र बन जाते हैं। वे किसी शास्त्रीय बंदिश की तरह होते हैं, धीरे धीरे खुलते हैं, गहराई से छूते हैं, और समाप्त होने के बाद भी देर तक मन में गूंजते रहते हैं। आज भी जब किसी दूर मंदिर से शंख की ध्वनि सुनाई देती है, मैं लाया आंखें बंद कर लेता हूँ। उस ध्वनि में मुझे तुम्हारी मुस्कान दिखाई देती है, तुम्हारी कर्मा सुनाई देती है, और वो जीवन याद आता है जो कभी हमारे सपनों में बसता था। शायद एक दिन ये शरीर
थक जाएगा, ये सफर भी पूरा हो जाएगा। मगर प्रेम का संगीत यही नहीं रुकेगा, वो हवाओं में घुल जाएगा, पेड़ों की पत्तियों में सरसराएगा, नदियों की लहरों में गुनगुनाएगा, और किसी अकेले मुसाफिर के दिल को ये विश्वास देगा कि सच्चा प्रेम कभी समाप्त नहीं होता, वो कभी प्रार्थना बन जाता है, कभी स्मृति, कभी मान, और कभी किसी पुराने राग की अंतिम तान। रात की अंतिम आरती के बाद जब मंदिर की घंटियों की गूंज धीरे धीरे हवा में खो गई, तब लगा जैसे मेरी जिंदगी का आखिरी उजाला भी कहीं दूर चला गया हो। दीपक अब भी जल रहा था, मगर उसकी लौ में पहले जैसी चमक नहीं थी। चांद आसमान में था, पर उसकी चांदनी मेरे आंगन तक पहुंचकर भी मेरे मन का अंधेरा कम न कर सकी। कभी यही रास्ते तुम्हारे कदमों की आहट से महक उठते थे, पेड़ों की छांव में बैठकर हम खामोशियों को भी शब्द बना लिया करते थे। आज वही रास्ते सुने हैं, वही पेड़ गवाह है, मगर समय जैसे किसी अधूरी कहानी पर आकर ठहर गया है। मैंने विरह का अर्थ किताबों में नहीं सीखा, मैंने उसे उन रातों से जाना है जिनमें नींद आंखों तक आई, मगर तुम्हारी यादों ने उसे लौट जाने पर मजबूर कर दिया। मैंने उसे उन सुबहों में महसूस किया है, जहां सूरज तो निकला लेकिन दिल पर जमीन उदासी की धुंध कभी नहीं छंटी। तुम्हारी आवाज अब भी मेरे भीतर किसी पुराने राग की तरह गूंजती है। कभी वो भोर की पहली तान बन जाती है, कभी संध्या की अंतिम पुकार। मैं जितना उसे भूलना चाहता हूँ, उतना ही वो मेरी सांसों में गहराई से उतरती चली जाती है। बरसों पहले जो सपना हमने साथ देखा था, उसकी टूटी हुई किरचियां आज भी मेरी पलकों पर चमकती हैं। उन्हें समेटने की कोशिश करता हूं तो हथेलियां जख्मी हो जाती हैं। शायद कुछ सपने पूरे होने के लिए नहीं, इंसान को बदल देने के लिए जन्म लेते हैं। बारिश की बूंदें जब पुराने आंगन में गिरती हैं, तो मिट्टी की महक के साथ तुम्हारी याद भी उठती है। हर बूंद जैसे कोई अनकहा प्रश्न लेकर आती है, अगर प्रेम इतना सच्चा था तो बिछड़ना क्यों लिखा गया। मैंने हवाओं से शिकायत नहीं की, तकदीर से लड़ाई नहीं की, बस एक बात समझने की कोशिश करता रहा कि प्रेम का सबसे कठिन रूप शायद वही है जिसमें मिलन नहीं।